आज हम बनाने वाले हैं मसाला चाय। मसाला चाय बनाने के लिए हमें चाहिए कुछ मसाले। एक दालचीनी का टुकड़ा, अदरक, लौंग, काली मिर्च, एक हरी इलायची और एक चम्मच सौंफ डालकर इनको दरदरा कूट लेंगे। पैन में आधा गिलास पानी डालकर गरम करेंगे। एक उबाल आने के बाद हम इसमें दरदरा कूटे हुए मसाले डालेंगे और 2 मिनट के लिए पकाएंगे। मसाले के साथ पानी में उबाल आने के बाद हम इसमें 2 चम्मच चाय पत्ती, 4 चम्मच चीनी डालकर उबालेंगे। आप चीनी और चाय पत्ती कम या ज़्यादा कर सकते हैं। उबाल आने के बाद हम इसमें 1 गिलास दूध डालेंगे और 5 से 7 मिनट तक इसे धीमी आंच में पकाएंगे। मसालों के साथ में आप तुलसी पत्ती भी 8 से 10 पत्ती धुलकर उन्हें तोड़कर यहीं पर ऐड कर दें और इसी के साथ उबाल लें। आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब टू माय यूट्यूब चैनल महिमाज रसोई। हमें इसे धीमी आंच में 5 से 7 मिनट पकाना है। चाय को छानकर गर्मा गर्म सर्व करें। मिलते हैं आपको एक नई वीडियो और एक नई रेसिपी के साथ। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अधिक जानकारी के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक करें।